अगर आपकी मशीन भी बहुत ज़्यादा हेवी चल रही है या मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है तो आप सही जगह पे आए हो। ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। नमस्ते, मेरा नाम है माधुरी और मृणाल 60 पे आप सभी का स्वागत है। तो बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मशीन जो आवाज़ करती है उसका सोल्यूशन फाइंड आउट करने के लिए हमारी जो सबसे पहली स्टेप होने वाली है वो ये कि हमारी जो ये बॉडी है मशीन की, हमें इसको यहाँ से निकालना है। ओके, तो इसको निकालेंगे कैसे, क्योंकि ये वायर है यहाँ पे, तो ये वायर को हम पहले नीचे से निकालेंगे। तो मैं आपको दिखाती हूँ इसको कैसे निकालते हैं। तो यहाँ से जो है आपको ये जो व्हील दिख रही है, ये जो गोल गोल दिख रहा है राउंड, यहाँ से ये वायर को निकालना है। ओके, तो यहाँ से तो ये वायर निकल गई। अभी हमें ऊपर से, मतलब ये बॉडी से हमें वायर निकालनी है। तो आप देख सकते हैं कि जो वायर है यहाँ से ढीली हो चुकी है, तो हम यहाँ से भी इसको निकाल लेंगे। इस तरह से हमें इसको निकाल देना है। अभी जो आपने इसमें ये धागा वगैरह डाला होगा तो वो भी आप निकाल लीजिए, क्योंकि हम बॉडी रिमूव कर रहे हैं। तो अभी हम बॉडी रिमूव करने जा रहे हैं। तो बॉडी को आपको यहाँ से ऐसे उठा लेना है, ठीक है। बॉडी निकालने के बाद अब इसको अच्छे से सेफ जगह पे रख दीजिए। तो अभी हमारी बॉडी बाहर निकल के रेडी है। अभी हम देखेंगे कि इसका जो धागा है वो कहाँ पे फंसा है और उसकी हम अच्छे से सफाई कर लेंगे, और उसके बाद जो है हमारी मशीन अच्छे से चलने लगेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बेसिकली ये जो आप देख रहे हैं इसमें हमारा धागा जनरली फंस जाता है। तो अभी हमें क्या करना है, ये जो दो नट दिए हैं यहाँ पे, इसको हमें विद द हेल्प ऑफ स्क्रू ड्राइवर हमें इसको निकालना है। ओके, दोनों नट रिमूव करने के बाद ये जो शटर है ये भी आपको निकालना है। ये निकलने के बाद हमें सिर्फ इसका ज़्यादा काम रहेगा, क्योंकि इसमें ज़्यादातर जो कचरा है, जो धागा है, बार बार टूट वगैरह जाता है, तो यहाँ पे फंसा हुआ होता है। इसी की वजह से हमारी मशीन आवाज़ करती है। तो इसको निकालने का भी एक तरीका है, वो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस है कि सबसे पहले यहाँ से कौन सा पार्ट निकालना है, उसके बाद कौन सा। तो ये स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आप अच्छे से देखिए। तो सबसे पहले जो हमने नट निकाले थे वो हमको सीक्वेंस में ऐसे रखना है। ये नट रख देंगे हम। उसके बाद हमें एक छोटा स्क्रू ड्राइवर लेना है, और ये जो शटर हमने निकाला था इसको ऐसे टर्न करके, यहाँ पे एक नट है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक नट है, ये नट को हमको रिमूव करना है। तो सबसे पहले हमने ये नट को रिमूव किया, तो ये नट हम यहाँ पे रखेंगे। बाद ये वाला पार्ट हमको निकालना है। इसके बाद ये निकलेगा, इसको भी हमें निकाल के ऐसे रखना है। फिर आता है ये कुछ हाफ सर्कल में, सेमी सर्कल शेप में कुछ है ये, तो इसको भी हम यहाँ पे रख देंगे। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट ये वाला पार्ट है हमारा, ठीक है। तो इसको भी आप अच्छे से रख दीजिए। ये मैंने इसलिए बताया क्योंकि जब आप फिर इसको असेंबल करोगे, मतलब अच्छे से लगाओगे, तो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। नहीं तो हम जनरली भूल जाते हैं कि कौन सा पार्ट पहले है और कौन सा पार्ट बाद में। तो जैसे कि मैंने कुछ ही दिनों पहले मेरी मशीन, 2-4 दिनों पहले ही मैंने मशीन मेरी साफ़ की थी, तो इस वजह से यहाँ पे कोई धागा है नहीं। लेकिन जनरली आप देखिएगा, अगर आपकी मशीन आवाज़ करती है तो यहाँ पे जनरली कुछ धागे फंसे हुए होते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो है जनरली आपके धागे फंसे हुए होंगे, छोटे छोटे धागे रहते हैं, और इसमें भी बहुत से धागे फंसे हुए होते हैं, क्योंकि ये दोनों साथ में असेंबल रहते हैं, साथ में रहते हैं। तो इस वजह से यहाँ पे कचरा, धूल जमने की ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो इसको हम अच्छे से अभी साफ़ कर लेंगे।
1 बाय 1 आपको मशीन का हर एक पार्ट अच्छे से साफ़ करके रखना है। जो भी धागा होगा उसको निकाल फेंक दीजिए। धूल जमने की वजह से और धागा अटकने की वजह से, धागा टूटने की वजह से मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है। तो फाइनली मेरे सारे जो पार्ट्स हैं मशीन के वो मैंने क्लीन कर लिए हैं अच्छे से। अभी हम इनको रिवर्स ऑर्डर में असेंबल करेंगे। तो जैसे कि हमने पहले इसको जैसे ऑर्डर में लगाया था, यहाँ से ऐसे निकाल के रखा था, तो हम लगाएंगे कैसे, यहाँ से यहाँ तक लगाएंगे। ठीक है, तो ये वाला फर्स्ट पार्ट हो गया। देन सेकंड पार्ट इज दिस वन। तो ये वाला मशीन का जो पार्ट है, क्योंकि हमने यहाँ से 2 नट निकाले थे, तो ये विजिबल होता है, मतलब ये दिखता है हमको। और ये भी दिखता है क्योंकि यहाँ पे हम बॉबिन केस इंसर्ट करते हैं, बॉबिन केस यहाँ पे हम लगाते हैं। तो ये वाला बाहर रखना है, ये और ये ऐसे बाहर रखना है। तो मतलब आप इसको कैसे रखेंगे, आप इसको कुछ इस टाइप में रखेंगे। ठीक है, तो ये इसको घूमने में बहुत आसानी होगी, ये इजीली ऐसे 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 यहाँ से मूव होगा। फिर जो है थर्ड पार्ट वो है ये, यहाँ पे 2 ऐसे नट टाइप से दिए हैं, तो ये आपको यहाँ पे लगाना है। ठीक है, इसको लगाने के बाद ये यू टाइप का जो मैंने बताया था ये आता है। तो ये आपको इन दोनों के बीच में आना चाहिए, और ये जो नट का जो यहाँ पे आपको होल दिख रहा है ये बराबर आपको लगाना है। फिर आपने जो नट निकाला था सबसे पहला वाला, तो ये नट आपको यहाँ पे लगाना है, और स्क्रू ड्राइवर की मदद से आपको इसको ऐसे बंद कर देना है। देख सकते हैं ये अच्छे से बैठ गया है, जो भी हमने निकाले थे पार्ट्स वो अच्छे से बैठ गए हैं, ये भी अच्छे से मूव करता है। ठीक है, तो अभी हम इसको मशीन की बॉडी में लगाएंगे। ये जो सबसे पहले 2 नट निकाले थे ये हमको यहाँ पे लगाने हैं। ओके, और एक चीज़ आपको करनी होगी, जहाँ से आपने ये शटर निकाला था यहाँ से, तो यहाँ पे भी बहुत धूल होती है, इसको भी आप एक बार अच्छे से साफ़ कर लिया कीजिए। मैं एडवाइस दूंगी कि मंथली एक बार तो भी इसको अच्छे से साफ़ करना चाहिए, क्योंकि धूल की वजह से बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आती है और मशीन बहुत हेवी चलती है। तो हेवी ना चले मशीन और आवाज़ ना करे, इसके लिए आपको हर महीने इसको अच्छे से साफ़ रखना है। तो फाइनली मशीन को क्लीन, ये वाला जो पार्ट है वो अच्छे से क्लीन हो गया। अभी इसको आप देख सकते हैं, ये जो मैंने बताया था आपको ये सेमी सर्कल है, और यहाँ पे देखिए ये भी एक सेमी सर्कल है। तो सेमी सर्कल ये वाला और ये वाला सेमी सर्कल मिला के एक पूरा सर्कल होना चाहिए। तो कुछ इस तरह से आपको इसको लगाना है। तो ये देखिए ये पूरा एक ऐसे सर्कल बन गया। मशीन को थोड़ा सा ऐसे करके आप ये घुमा के भी देख सकते हैं कि आपकी मशीन की सुई अटक रही है क्या। तो हाँ, यहाँ पे मशीन की सुई अटक रही है, तो मतलब ये अच्छे से नहीं बैठा। तो इसको हम अच्छे से बिठाएंगे अभी। तो इस बार ये अच्छे से बैठ गया है। ये देखिए आप, यहाँ पे सुई नहीं अटक रही है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सुई यहाँ पे नहीं अटक रही, मतलब ये अभी अच्छे से बैठा है। अभी नट लेंगे हम, जो स्क्रू निकाले थे हमने दोनों, वो स्क्रू हम यहाँ पे बंद कर देंगे।
तो ये परफेक्टली बैठ गया है। अभी हम ये जो बॉडी निकाली थी हमने, इस बॉडी को हम मशीन में लगाएंगे। मशीन अच्छे से फिक्स करने के बाद सबसे लास्ट काम जो बचता है वो ये कि ये जो वायर निकाला था उसको फिक्स करना है। तो उसको फिक्स करने के लिए आपको ये रिंग के बीच में ये वायर को अच्छे से रखना है। उसके बाद जो नीचे व्हील दिया हुआ है वो व्हील को भी वो वायर अच्छे से लगानी है। तो इस तरह बिना कोई पैसे खर्च किए आप घर पे ही अपने मशीन को ठीक कर सकते हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। थैंक यू।